तो आइए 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 हमारे पास आइए, जहाँ हर एक माल 20 रुपए में मिल रहा है। जी हाँ, तो सोचा विचारी ना कीजिए, दूर खड़ा होकर ताका झाकी ना कीजिए। जी हाँ चाचा जी, बहन जी, दीदी जी, देर ना कीजिए, सोचा विचारी ना कीजिए, हमारे यहाँ से हर एक माल 20 रुपए में मिल रहा है। तो आइए और लेकर जाइए, ताका झाकी ना कीजिए, सामान है ऐसा कि बेकार ना जाए पैसा। सावन के झूठ